Welcome dear students, welcome to study khazana. बच्चों आज हम एक बहुत ही important topic discuss करेंगे. We are going to start a very important topic, that is transport across the cell membrane. This topic is a very important topic, not for only NEET examination but also the other entrance examinations as well. बच्चों जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सेल इज अ स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ और एवरी सेल जितने भी सेल हैं स्टार्टिंग फ्रॉम द प्रोकैरियोटिक सेल टू द हाईएस्ट पॉसिबल यूकैरियोट जितने सेल्स हैं एग्जिस्ट करते हैं नेचर में ऑल आर कंपोज्ड ऑफ वेरियस organelles or components. One of the major component and the very important cell organelle is cell membrane. Cell membrane is basically a boundary between the cell and the external medium. और जैसा कि हम लोगों को पता है कि कोई organism हो कोई लिविंग एंटिटी लिविंग बीइंग हो या नॉन लिविंग एंटिटी हो जैसे कोई बिल्डिंग या रूम ऑलवेज देयर इज अ बाउंड्री विदाउट अ बाउंड्री कोई एंटिटी एग्जिस्ट नहीं करती सिमिलर इज द सिचुएशन ऑफ द सेल हर सेल की एक बाउंड्री होती है दैट बाउंड्री इज द मिनिमल क्राइटेरिया ऑफ अ पर्टिकुलर लिविंग एंटिटी टू बी कॉल्ड एज अ सेल अब सेल्स बहुत तरह के होते हैं द सेल्स कैन बी ऑफ मेनी टाइप्स लाइक द प्रोकैरियोटिक सेल्स एंड द यूकैरियोटिक सेल्स द सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिजम्स आर आल्सो देयर एंड द मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स आर आल्सो देयर लेकिन एक फंडामेंटल प्रॉपर्टी सारे ही ऑर्गेनिजम्स में ये है या सारे ही ऑर्गेनिजम्स के सेल्स में ये है दैट दे पजेस अ बाइलिपिड मेम्ब्रेन that is composed of bilipid layer it is known as bilipid because there are two layers in this particular section layer number 1 and the layer number 2 in these layers they are composed of the phospholipids And in this phospholipid molecules, there is a polar head and a non-polar tail. As you can see in this diagram, that this is the fundamental structure of any type of the cell membrane or the plasma membrane. Plasma membrane. This head is known as the polar head and the tail is constitutes the non-polar core it means that it is non-polar means that it is hydrophobic in nature in other words we can say that the non-polar core of the membrane it is basically hydrophobic as you know that hydro is water and phobia is fear so it is water fearing core and the polar head that is basically the outer portion of the lipid bilayer it is basically the hydrophilic in nature it is hydrophilic in nature hydrophilic head so basically our today's topic is not directly concerned with the structure of the plasma membrane but rather a very important functionality of the plasma membrane actually the plasma membrane of which the basic organization I have shown it has got many functions iske kai sare functions hain the first and the fundamental function is that it provides the boundary of a cell
it is basically a boundary of a particular type of the cell. Second, it gives protection to the cell. It gives protection to the cell. So these are the functions. Another very important function is that it is basically behaves as a selective barrier. Selective barrier means the it helps in the transport of selective molecules across it, across the membrane, the transport process. It is also basically involved in the regulation of various metabolic processes. So there are many functions of the cell membrane, out of which the function number 3, as I have stated, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो function number 3 है, basically transport across the cell membrane, ये हमारा आज का main topic है. तो it was just the introduction of the cell, कि हम एक fundamental इसका before starting our main topic, we should know the fundamental organization of the cell membrane. ठीक है बच्चों? तो आइए अब हम अपने main topic की तरफ चलते हैं, और वो topic ये है कि आज जो हम सीखने की कोशिश करेंगे वो ये कि जो ट्रांसपोर्ट होता है अक्रॉस द सेल मेम्ब्रेन वो कैसे होता है. सबसे पहले तो ये हम जानने की कोशिश करते हैं कि ट्रांसपोर्ट होता क्या है. व्हाट इज़ बेसिकली ट्रांसपोर्ट. हम सब लोग जो या तो शहरों में रहते हैं या गांव में रहते हैं, वी ऑल यूज़ द पब्लिक ट्रांसपोर्ट. व्हाट इज़ पब्लिक ट्रांसपोर्ट. ट्रांसपोर्ट इज़ मीन्स ऑफ बेसिकली moving from one place to another. जैसे मैं अभी यहाँ तक आया हूँ इस स्टूडियो तक, तो मेट्रो से आया हूँ. मेट्रो इज़ अ मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट जिसने मुझे एक जगह से पिक किया, दूसरी जगह मुझको ड्रॉप कर दिया. तो ट्रांसपोर्ट इज़ बेसिकली मूवमेंट ऑफ एन एंटिटी फ्रॉम वन प्लेस, फ्रॉम वन लोकेशन टू एनदर लोकेशन, इसको कहते हैं ट्रांसपोर्ट. अब आइए हम बात करते हैं द ट्रांसपोर्ट अक्रॉस द सेल मेम्ब्रेन. जैसा अभी मैंने थोड़ी देर पहले आप लोगों को बताया दैट एवरी सेल हैज़ गॉट अ मेम्ब्रेन एंड दैट मेम्ब्रेन इज बेसिकली कंपोज ऑफ अ लिपिड बाइलेयर हैविंग कंसिस्टेड ऑफ टू टाइप्स ऑफ मॉलिक्यूल्स, द फॉस्फेट पोलर हेड एंड द नॉन पोलर टेल दैट कॉन्स्टिट्यूट्स द हाइड्रोफोबिक इंटीरियर ऑफ द सेल मेम्ब्रेन. इसके बाद आइए हम ये देखते हैं कि जो ट्रांसपोर्ट होता है ये क्यों ज़रूरी है. सपोज दिस इज अ सेल. अब ये सेल जो है इट इज़ नॉट ए स्टैटिक क्वांटिटी, इट इज़ बेसिकली अ डायनेमिक क्वांटिटी. डायनेमिक का मतलब ये कि सो मैनी मेटाबॉलिक रिएक्शंस दे टेक्स प्लेस इनसाइड द सेल. सेल के अंदर मूवमेंट्स होता है, बाहर के न्यूट्रिएंट्स, बाहर के मॉलिक्यूल्स, न्यूट्रिएंट्स, आयंस, मॉलिक्यूल्स, वाटर, गैसेस, ये बाहर से अंदर आते हैं और यही फिर अंदर से बाहर जाते हैं. इसी अंदर और बाहर जाने को हम कहते हैं ट्रांसपोर्ट अक्रॉस द सेल मेम्ब्रेन. इसी पूरे प्रोसेस को क्यों, ये क्यों ज़रूरी है. अगर सपोज करिए कि ट्रांसपोर्ट का प्रोसेस रुक जाएगा तो द सेल कैन नॉट एग्जिस्ट, क्योंकि इसकी जो मेटाबॉलिक फंक्शनिंग है इट विल स्टॉप. इसको आप इस एग्जांपल से समझ सकते हैं. जैसे सपोज वी आर सिटिंग इन अ रूम, हम एक रूम में हैं, उस रूम की एक बाउंड्री है जो वॉल्स की बनी हुई है. ऑलवेज देयर शुड बी अ डोर, एक दरवाज़ा होना चाहिए उसमें जिससे कोई इंसान अंदर आ सके और बाहर जा सके. अगर सपोज कोई दरवाज़ा नहीं होगा, चारों तरफ वॉल्स होंगी और वहाँ पर कोई इंसान है ना, वो अंदर जा सकता है ना बाहर, तो आप समझ सकते हैं कि वो इंसान कभी ज़िंदा नहीं रह सकता. बिल्कुल इसी तरह सेल की ये बाउंड्री है और ये एक सेल को कंपार्टमेंटलाइज करती है ये बाउंड्री, लेकिन ये सिलेक्टिव बैरियर है. सिलेक्टिव बैरियर का मतलब ये है कि ये हर चीज़ को ना अंदर आने देती है ना हर चीज़ को बाहर आने देती है. जैसे किसी घर में आप देखते हैं कि हर इंसान नहीं आ सकता, जो उस घर का रेजिडेंट है या उस घर का गेस्ट है वो या अंदर या बाहर जा सकता है. बिल्कुल इसी तरह जो अनवांटेड मटेरियल्स हैं
उनको ये बाउंड्री ना अंदर आने देती है ना बाहर आने देती है। जिन चीज़ों को ये अंदर आने देती है उसको हम कहते हैं, या इसकी इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं परमिएबिलिटी। इसकी बात अभी हम थोड़ी देर के बाद करेंगे व्हेन वी विल डिस्कस द परमिएबिलिटी कोफिशिएंट, लेकिन अभी ये समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, बहुत आवश्यक है कि ये जो परमिएबिलिटी है ये एक टेंडेंसी है प्लाज्मा मेम्ब्रेन की कि ये सिर्फ सिलेक्टिव मॉलिक्यूल्स को ही अंदर या बाहर आने जाने देती है। अब जो भी मॉलिक्यूल अंदर आएगा या बाहर जाएगा, जिसकी भी ट्रांसपोर्ट होगी, जिस मॉलिक्यूल की भी, उसको ये मेम्ब्रेन बैरियर क्रॉस करना पड़ेगा। तो इट इज़ बेसिकली अ बैरियर, इट फंक्शंस एज अ बैरियर बिटवीन द सेल एंड द एक्सटर्नल एनवायरनमेंट दैट हैज़ टू बी क्रॉस्ड बाय अ पर्टिकुलर मॉलिक्यूल इफ इट हैज़ टू बी ट्रांसपोर्टेड अक्रॉस द मेम्ब्रेन। तो उसके लिए जो टर्म यूज़ होता है वो यूज़ होता है डायनेमिक। इट इज़ द सेल मेम्ब्रेन इज डायनेमिक, मीन्स कंटिन्यूस मोबिलिटी ऑफ द मॉलिक्यूल्स टेक्स प्लेस। सेकेंड इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज दैट इट इज़ फ्लूइड इन नेचर, इट इज़ नॉट अ रिजिड, इट इज़ फ्लूइड। सो मेम्ब्रेन फ्लूइडिटी इज अनदर वेरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ दिस पर्टिकुलर मेम्ब्रेन दैट हेल्प इन द ट्रांसपोर्ट प्रोसेस। अगर ये परमिएबिलिटी नहीं होगी, ये डायनामिज्म नहीं होगा और फ्लूइडिटी नहीं होगी, तो द ट्रांसपोर्ट अक्रॉस द सेल मेम्ब्रेन इट कैन नॉट टेक्स प्लेस एंड द लाइफ ऑफ द सेल कैन नॉट एग्जिस्ट। अब आइए हम स्टार्ट करते हैं अपना फंडामेंटल टॉपिक कि आखिर ये ट्रांसपोर्ट होता कैसे, हाउ डज दिस ट्रांसपोर्ट प्रोसेस टेक्स प्लेस। तो फॉर द ट्रांसपोर्ट प्रोसेस देयर आर फ्यू फंडामेंटल मैकेनिज्म, कुछ फंडामेंटल मैकेनिज्म हैं जिसकी मदद से ये ट्रांसपोर्ट होता है। ट्रांसपोर्ट ऑफ मॉलिक्यूल्स, ट्रांसपोर्ट ऑफ आयंस, ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर्स, ट्रांसपोर्ट ऑफ द न्यूट्रिएंट्स, ट्रांसपोर्ट ऑफ विटामिंस, ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस, सारी चीज़ों का ट्रांसपोर्ट होता है। इसके हर चीज़ का एक अलग मैकेनिज्म है। तो बेसिकली देयर आर फोर फंडामेंटल मैकेनिज्म, फिर उनके सब टाइप्स हैं। अगर हम सब टाइप्स को भी इंक्लूड कर लेंगे तो देयर आर मोर देन फोर फंडामेंटल मैकेनिज्म। तो सबसे पहले दो फंडामेंटल मैकेनिज्म की बात करते हैं। वो दो फंडामेंटल मैकेनिज्म ये हैं, एक तो पैसिव ट्रांसपोर्ट और दूसरा मैकेनिज्म है एक्टिव ट्रांसपोर्ट। पैसिव ट्रांसपोर्ट एंड द एक्टिव ट्रांसपोर्ट, आइए देखते हैं कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है, फिर उसके बाद बात करेंगे इनकी सब टाइप्स की। ठीक है, पैसिव ट्रांसपोर्ट वो ट्रांसपोर्ट होता है जिसमें एक्सटर्नल एनर्जी इज नॉट रिक्वायर्ड एंड द ट्रांसपोर्ट मॉलिक्यूल इज ट्रांसपोर्टेड अक्रॉस द मेम्ब्रेन डाउन द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट। इसीलिए इसको कहते हैं पैसिव ट्रांसपोर्ट। यानी इसको अगर हम एक डायग्राम की मदद से समझने की कोशिश करें तो सपोज करिए दिस इज द इंटीरियर ऑफ द सेल, ये हमारे सेल का एक इंटीरियर है एंड किसी भी मॉलिक्यूल का जो कॉन्सेंट्रेशन है, सपोज करें इन द एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, इन द एक्सटर्नल मीडियम ये ज़्यादा है, इट इज़ मोर, इंटरनली ये कम है। तो अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ डिफ्यूजन दिस मॉलिक्यूल, if the membrane is permeable it will move from a higher concentration to lower concentration. to ye ek natural spontaneous process hai. to passive transport is basically spontaneous process yani ye from the higher to lower concentration of the solute molecule ya of the solvent molecule ya any molecule jiska concentration बाहर ज़्यादा है या अंदर ज़्यादा है, इन एनी कंपार्टमेंट, इट कैन बी बोथ वेज, फ्रॉम इनसाइड टू आउटसाइड एंड आउटसाइड टू इनसाइड। इस चीज़ को कहते हैं डाउन द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट,
यानी ये हायर कॉन्सेंट्रेशन से जो मॉलिक्यूल मूव करेगा वो लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ करेगा, फ्रॉम हायर टू लोअर कॉन्सेंट्रेशन, इस चीज को कहते हैं डाउन द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट। एक चीज और है वो ये है कि इसमें क्योंकि डाउन द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट है, ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन से कम कॉन्सेंट्रेशन की तरफ एक मॉलिक्यूल मूव कर रहा है, तो इसमें एनर्जी इज नॉट रिक्वायर्ड, एक्सटर्नल एनर्जी इज नॉट प्रोवाइडेड। तो इस तरह के प्रोसेसेस को कहते हैं एक्सर्गोनिक प्रोसेसेस, एक्सर्गोनिक प्रोसेसेस। तो इट इज एन एक्सर्गोनिक प्रोसेस। ठीक है बच्चों, अब आइए देखते हैं कि एक्टिव ट्रांसपोर्ट क्या चीज है। एक्टिव ट्रांसपोर्ट पैसिव ट्रांसपोर्ट का जस्ट उल्टा है। पहली बात तो यह है कि इट इज अगेंस्ट द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट, अगेंस्ट द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट। जैसे सपोज कीजिए कि दिस इज अ सेल, और इसी ऊपर वाले एग्जाम्पल को हम ले रहे हैं, द कॉन्सेंट्रेशन एज वी कैन सी इन दिस डायग्राम, अंदर जो कॉन्सेंट्रेशन है दैट इज बेसिकली लेस और बाहर कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है। तो अंदर से बाहर ये स्पॉन्टेनियस प्रोसेस नहीं है, ठीक है। और अगेंस्ट द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट अगर इसको जाना है तो एनर्जी हैज टू बी प्रोवाइडेड। इट इज क्वाइट लॉजिकल अकॉर्डिंग टू द फंडामेंटल लॉ ऑफ द फिजिक्स, अगर एक लोअर कॉन्सेंट्रेशन से हायर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मॉलिक्यूल मूव करेगा तो दिस बेसिकली इस प्रोसेस को कहेंगे एक्टिव ट्रांसपोर्ट। इट विल बी अ नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। तीसरी बात ये कि इट इज एन इंडरगोनिक प्रोसेस। इंडरगोनिक का मतलब ये है बच्चों दैट इट इज अ एनर्जी रिक्वायरिंग प्रोसेस। अब इन दोनों प्रोसेसेस की जो फर्दर डिटेल्स हैं ये हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। अभी हम पहले ये डिस्कस करेंगे कि पैसिव ट्रांसपोर्ट और एक्टिव ट्रांसपोर्ट की फर्दर व्हाट आर द वेरियस सब टाइप्स। सबसे पहले वी विल स्टार्ट विद द पैसिव ट्रांसपोर्ट। देखिए पैसिव ट्रांसपोर्ट कोई भी ऐसा ट्रांसपोर्ट है जो डाउन द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट होता है, और डाउन द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट होने का मतलब मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूं बच्चों कि हायर कॉन्सेंट्रेशन टू लोअर कॉन्सेंट्रेशन। और आमतौर पर बच्चे इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि ये कॉन्सेंट्रेशन किसका, सॉल्यूट का होगा या सॉल्वेंट का होगा, तो ये बेसिकली किसी का भी हो सकता है। इन टर्म्स ऑफ सॉल्यूशन की अगर हम बात कर रहे हैं, दो सॉल्यूशंस हैं तो हम इन टर्म्स ऑफ सॉल्यूशन को कहेंगे। अगर हम सेल में एक पर्टिकुलर सॉल्यूट की बात कर रहे हैं तो इट कैन बी ऑफ सॉल्यूट। अगर हम सॉल्वेंट की बात कर रहे हैं, वाटर की बात कर रहे हैं, एक्वस फेस की बात कर रहे हैं तो इट कैन बी अ सॉल्वेंट। तो ये किसी भी चीज़ का हो सकता है। अब आइए अब ये देखते हैं हम कि ये जो पैसिव ट्रांसपोर्ट है ये बेसिकली कितनी तरह का होता है, व्हाट आर द वेरियस टाइप्स, फिर उन टाइप्स को वी विल डिस्कस वन बाय वन। तो जो पैसिव ट्रांसपोर्ट है इसका पहला सब टाइप है, ऑलवेज रिमेंबर, सिंपल डिफ्यूजन। इसका पहला टाइप है सिंपल डिफ्यूजन, किसका, पैसिव ट्रांसपोर्ट का। इसका दूसरा जो सब टाइप है दैट इज ऑस्मोसिस। उसके बाद पैसिव ट्रांसपोर्ट का एक और बहुत इंपॉर्टेंट सब टाइप है जिसको हम कहते हैं फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन। अब ये जो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन है इसके फर्दर देर आर टू टाइप्स, एक तो थ्रू चैनल प्रोटीन्स और दूसरा थ्रू द फैसिलिटेटिव ट्रांसपोर्टर्स।
एक इसका तीसरा सब टाइप भी जो मीडिएटेड परमीबिलिटी है, इसका एक और सब टाइप भी होता है जिसको हम कहते हैं दैट इज़ बेसिकली अ टाइप ऑफ द फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, उसको हम कहते हैं शटल प्रोसेस, शटल प्रोसेस। तो बेसिकली आइए वन बाय वन वी विल डिस्कस ईच ऑफ दीज, और फिर उसके बाद वी विल डिस्कस, जब ये सारे टॉपिक्स हम कवर कर लेंगे तो देन वी विल डिस्कस अबाउट द एक्टिव ट्रांसपोर्ट। तो सबसे पहले वन बाय वन वी विल डिस्कस सिंपल डिफ्यूजन, देन ऑस्मोसिस, एंड देन लाइकवाइज रेस्ट ऑफ द टॉपिक्स। अब आइए हम स्टार्ट करते हैं सिंपल डिफ्यूजन से, दैट इज द टाइप ऑफ द पैसिव ट्रांसपोर्ट। सिंपल डिफ्यूजन, डिफ्यूजन या सिंपल डिफ्यूजन ये क्या चीज है, सबसे पहले हम इसको समझने की कोशिश करते हैं कि व्हाट इज सिंपल डिफ्यूजन। डिफ्यूजन बेसिकली इट इज अ स्पॉन्टेनियस प्रोसेस, इट इज अ स्पॉन्टेनियस प्रोसेस जिसमें अ सब्सटेंस मूव्स फ्रॉम हायर कॉन्सेंट्रेशन, फ्रॉम अ रीजन ऑफ हायर कॉन्सेंट्रेशन टू अ रीजन ऑफ लोअर कॉन्सेंट्रेशन। हमारा एक ऑन अ डेली बेसिस वी विजुअलाइज एंड वी एक्सपीरियंस अ लार्ज नंबर ऑफ प्रोसेसेस इन आर डे टू डे लाइफ। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम एक पानी का बीकर लेते हैं, सपोज दिस इज अ बीकर, दिस इज अ कंटेनर फिल्ड ऑफ वाटर, ये एक पानी का कंटेनर है। अब इसके अंदर हम एक ड्रॉप मिल्क डालते हैं, मिल्क हमने एक ड्रॉप मिल्क डाला, तो बच्चों क्या होगा, आप सब बहुत इजीली गेस कर सकते हैं कि इट विल बेसिकली ट्रांसपोर्टेड इन अ वे दैट द मॉलिक्यूल्स ऑफ द मिल्क इट विल मूव फ्रॉम अ रीजन ऑफ हायर कॉन्सेंट्रेशन टू अ रीजन ऑफ लोअर कॉन्सेंट्रेशन। या हम अक्सर इन आर डे टू डे लाइफ अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम लोग पानी में शुगर को डिज़ोल्व करते हैं, सपोज करिए दिस इज़ अ शुगर क्यूब। अगर हम इसको एक पानी के ग्लास में डालते हैं, पानी इफ़ इट इज़ ड्रॉप्ड इट इज़ प्लेस्ड इन अ कंटेनर फिल्ड विद वाटर, तो हम क्या देखते हैं कि जो शुगर के मॉलिक्यूल्स हैं ये दे स्टार्ट ट्रांसपोर्टिंग फ्रॉम अ रीजन ऑफ हायर कॉन्सेंट्रेशन टू अ रीजन ऑफ लोअर कॉन्सेंट्रेशन। तो इस तरह के जो प्रोसेस है जो हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन में मूवमेंट है सॉल्यूट्स का स्पेसिफिकली, या किसी भी मॉलिक्यूल का फ्रॉम इट्स हायर टू लोअर कॉन्सेंट्रेशन, that is known as the free diffusion or simple diffusion. It is also known as the free diffusion. It is also known as the free diffusion. तो जो इसमें बहुत second important aspect है वो ये कि it is a spontaneous process. इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि it is, जो हम पहले भी देख चुके हैं, it is down the concentration gradient. Down the concentration gradient. Concentration gradient क्या है, concentration gradient कहते हैं कि suppose ये जो मैंने red में show किया है this is a region of higher concentration और ये जो है region of lower concentration, तो इसको हम कहते हैं the concentration gradient, यानी कि concentration difference। ये में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि इट इज बेसिकली एन एक्सर्गोनिक प्रोसेस एन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। अच्छा इवेंचुअली कब तक होगा ये जो फ्री डिफ्यूजन है, कब तक होगा, अंटिल दिस कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट इज एलिमिनेटेड, जब तक कि ये सपोज करिए कि C1
is the higher concentration and C2 is lower concentration. तो जब तक ये C1 और C2 बराबर नहीं हो जाएंगे या C1 माइनस C2 जब तक जीरो नहीं हो जाएगा, दिस प्रोसेस विल कंटिन्यू. ये प्रोसेस जो है चलता रहेगा यहां तक के इनका कॉन्सेंट्रेशन डिफरेंस, ये कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट जो है ये एलिमिनेट हो जाएगा. ठीक है बच्चों, अब आइए इसका रीजन क्या है, व्हाट इज द साइंटिफिक कॉज, आखिर ये जो हमारा प्रोसेस हो रहा है फ्री डिफ्यूजन का क्यों होता है. तो ऑलवेज रिमेंबर द कॉज दैट दिस डिफ्यूजन प्रोसेस हैपेंस और टेक्स प्लेस बिकॉज ऑफ द रैंडम थर्मल मोशन, थर्मल मोशन ऑफ द सॉल्यूट मॉलिक्यूल. सपोज वी आर टॉकिंग ऑफ अ पर्टिकुलर सॉल्यूट मॉलिक्यूल, तो उसका जो रैंडम थर्मल मोशन है वो बेसिकली सिंपल डिफ्यूजन में का रीजन है, इसका सबसे बड़ा कॉज है. अब इसमें दो पॉइंट हमको और याद रखने आगे चलने से पहले, वो ये है कि जो लिपोफिलिक मॉलिक्यूल्स हैं, जो लिपोफिलिक मॉलिक्यूल्स हैं, लिपोफिलिक मॉलिक्यूल्स कौन से होते हैं बच्चों, द मॉलिक्यूल्स विच आर लिपिड लिविंग लिपिड लविंग विच आर अट्रैक्टिव टूवर्ड्स फैट, टूवर्ड्स अ फैटी एसिड और टूवर्ड्स अ लिपिड. क्योंकि आपको पता है कि जो प्लाज्मो मेम्ब्रेन है इसका जो बेसिकली इनर कोर है दैट इज नॉन पोलर इन नेचर, और नॉन पोलर का मतलब ये है दैट इट इज़ हाइड्रोफोबिक या लिपोफिलिक. तो अगर कोई मॉलिक्यूल ऐसा है जो इस हाइड्रोफोबिक कोर को ईजिली क्रॉस कर सकता है, इट विल बी लिपोफिलिक. तो जितने भी लिपोफिलिक मॉलिक्यूल्स हैं दे आर बेसिकली ट्रांसपोर्टेड थ्रू द सिंपल डिफ्यूजन, थ्रू द सिंपल डिफ्यूजन. दूसरा जो एक इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट हमको याद रखना है वो ये कि व्हाट इज द ड्राइविंग फोर्स, व्हाट इज द ड्राइविंग फोर्स ऑफ दिस प्रोसेस. तो जो ड्राइविंग फोर्स है इस प्रोसेस का वो मैं पहले भी बता चुका हूँ, फाइनली मैं कंक्लूड कर रहा हूँ दैट इट इज द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट, ये इसका एक ड्राइविंग फोर्स है. अगर इफ द सॉल्यूट इज नॉन इलेक्ट्रोलाइट, अगर सॉल्यूट नॉन इलेक्ट्रोलाइट है तब उसका एक ही ड्राइविंग फोर्स होगा. नॉन इलेक्ट्रोलाइट का मतलब ये कि इट इज नॉट कंटेनिंग एनी चार्ज ऑन इट. सेकंड इंपॉर्टेंट जो ड्राइविंग फोर्स है दैट इज द इलेक्ट्रिकल ग्रेडियंट, इलेक्ट्रिकल ग्रेडियंट. अगर हमारा जो सॉल्यूट है इट इज एन इलेक्ट्रोलाइट, इफ इट इज हैविंग अ चार्ज, तो उसमें दो ड्राइविंग फोर्स होंगी, इलेक्ट्रिकल ग्रेडियंट एंड द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट. इन दोनों को मिलाकर एक टर्म यूज किया जाता है जिनको इन अ सिंगल टर्म वी कैन से इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट. तो बच्चों ये था अ सिंपल डेफिनेशन ऑफ फ्री डिफ्यूजन और अ सिंपल डिफ्यूजन ऑफ एनी सॉल्यूट पार्टिकल और सॉल्वेंट लाइक वाटर, जो किसी भी हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन में होगा, स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होगा, एक्जरगोनिक प्रोसेस होगा, नॉन एनर्जी रिक्वायरिंग प्रोसेस होगा, और इट इज़ द मोस्ट कॉमन प्रोसेसेस फॉर द स्मॉल आयंस, स्मॉल मॉलिक्यूल्स, द माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, वेरियस टाइप ऑफ गैसेस लाइक ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर. एंड स्पेशली द लिपोफिलिक मॉलिक्यूल्स they do carry, they are transported through this particular processes. अब आइए देखते हैं कि if the molecule that has to be transported is it, if it is a non-electrolyte, अगर हमारा जो molecule है it is non-electrolyte,
अगर नॉन इलेक्ट्रोलाइट हमारा मॉलिक्यूल है तो उसका जो ट्रांसपोर्ट होगा इट विल बी वेल ऑन द बेसिस ऑफ द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट. सपोज करिए यहाँ कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट सी वन है, यहाँ पर सी टू है. इसका मतलब ये जो पर्टिकुलर चेंबर है इसमें जो कॉन्सेंट्रेशन है मॉलिक्यूल्स का ये ज़्यादा है और चेंबर नंबर टू में कम है. और जो ये एक मेम्ब्रेन है, अगर हम एक मेम्ब्रेन प्लेस कर देते हैं तो बेसिकली द प्रोसेस ऑफ डिफ्यूजन इज स्लोड डाउन. अगर ये सेमी परमिएबल है या परमिएबल है फॉर दिस पर्टिकुलर टाइप ऑफ द सल्यूट तो क्या होगा, अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ डिफ्यूजन इट विल ट्रांसपोर्टेड फ्रॉम सी वन टू सी टू. इसमें जो फ्री एनर्जी चेंज आएगा उसके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, दैट इज नोन एज द नर्स्ट इक्वेशन. नर्स्ट इक्वेशन हमको ये बताती है कि द फ्री एनर्जी चेंज इज इक्वल टू आर टी नेचुरल लॉग ऑफ. सपोज हम सेल की बात कर रहे हैं, सेल का द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द ऑफ अ पर्टिकुलर सॉल्यूट इनसाइड द सेल एंड द कॉन्सेंट्रेशन आउटसाइड द सेल. इसको कहते हैं बच्चों नर्स्ट इक्वेशन, जो हमें बताती है कि अगर एक मॉलिक्यूल फ्रॉम इनसाइड ऑफ द सेल, अगर सपोज करें हमारे पास एक सेल है तो सी दिस विल बी द सी इन एंड दिस विल बी सी आउट. तो इनका जो फ्री एनर्जी चेंज आएगा, जो चेंज इन द गिब्स फ्री एनर्जी, इट विल बी गिवन बाय दिस नर्स्ट इक्वेशन. अब इस नर्स्ट इक्वेशन में आर क्या है, इट इज गैस कांस्टेंट, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट. ये कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू हम सबको मालूम है 8.314 जूल्स पर केल्विन पर मोल. इसके अलावा टी इज एब्सोल्यूट टेम्परेचर. जो हम नॉर्मली लेते हैं 25 डिग्री सेल्सियस और 298 केल्विन और डिग्री केल्विन, इट इज़ रिटन बोथ वेज. तो इस तरीके से हम लोग ये देख सकते हैं कि इसमें आर इज कांस्टेंट, टी इज कांस्टेंट, दिस एल एन इज द नेचुरल लॉग, इट इज the natural log. C in is the concentration of that particular molecule inside the cell. C out is the concentration of this particular molecule outside the cell. तो अगर concentration हमारा outside ज़्यादा है inside से, outside the cell if the concentration is more, तो law according to the law of diffusion जो अभी तक हमने समझा है वो ये है कि the molecule will be transported from outside the cell to inside the cell. उस केस में क्या होगा कि जो हमारा C in है इसका जो रेशियो है with C out, because C out ज़्यादा है C in कम है, it will be less than 1. तो natural log जो less than 1 का होता है it is always negative. तो जो delta G की value आएगी it will be negative. अगर delta V की वैल्यू नेगेटिव आ रही है तो इसका मतलब अगर हम देखते हैं तो इसका मतलब ये है दैट द इनफ्लक्स ऑफ दैट पर्टिकुलर सॉल्यूट या ऑफ दैट पर्टिकुलर मॉलिक्यूल इट इज थर्मोडाइनेमिकली फेवर्ड. थर्मोडाइनेमिकली फेवर्ड तो इस तरह से हम ये पता लगा सकते हैं कि अगर एक पर्टिकुलर सॉल्यूट आउटसाइड उसका कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है या इनसाइड अगर ज़्यादा है तो इट विल बी मोर देन वन, और जो नेचुरल लॉग आएगा इट विल बी पॉजिटिव. अगर नेचुरल लॉग इसका पॉजिटिव आता है तो इसका मतलब ये होगा कि द आउटफ्लक्स ऑफ दैट पर्टिकुलर मॉलिक्यूल विल बी थर्मोडाइनमिकली फेवर्ड. तो इस तरीके से बच्चों हम विद द हेल्प ऑफ नर्स्ट इक्वेशन ये निकाल सकते हैं दैट
if C out is to C1, C out, sorry, is to C in, the outside concentration is to the inside concentration of that particular solute, if it is 10 is to 1, agar ye 10 is to 1 hai, to obviously jo natural log hai, RT, natural log, gives free energy, it is C in upon C out. Or C out hamara kya hai? It is basically the 1 by 10. So it will give the negative value minus 1. If we put the values of R 8.314 and the values of the absolute temperature, so it will be 8.314 into 298 into minus 1. It comes out to minus 1.4 kilocalorie per mole. So this is basically the value ke ag hum jisse hum nikal sakte hain, the change in the Gibbs free energy in a spontaneous process in which the outside concentration of a particular molecule is 10 times more than that of the inside concentration. So us case mein jo influx of the molecule, it will be favored. Or agar unme 10 times ka difference hai between the outside and the inside, to usme Gibbs free energy change associated with this type of the passive transport will be minus 1.4 kilocalorie per mole. I hope ke yahan tak aapko samajh mein aa raha hoga. इसमें एक पॉइंट हम लोग और डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम आगे चलते हैं. वो पॉइंट बच्चों ये है कि इफ द ट्रांसपोर्ट मॉलिक्यूल, इफ इट इज एन इलेक्ट्रोलाइट, तो इलेक्ट्रोलाइट का मतलब ये होगा कि इट मस्ट कैरी अ पर्टिकुलर चार्ज, द चार्ज कैन बी नेगेटिव और द पॉजिटिव. तो इलेक्ट्रोलाइट के केस में जो ड्राइविंग फोर्स है वो सिर्फ केमिकल ग्रेडिएंट या कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडिएंट नहीं होगा, बल्कि इट विल बी द इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडिएंट, इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडिएंट. और इसमें अलोंग विद द केमिकल ग्रेडिएंट जो हम लेंगे वो द डिफरेंस इन चार्ज. सपोज करिए इसमें दो पॉइंट हमारे बहुत इंपॉर्टेंट हैं. सपोज दिस इज अ रीजन ऑफ अ पर्टिकुलर आयन, जो सपोज करें इसमें ज्यादा है एंड इट इज अ पॉजिटिवली चार्ज्ड. तो अब इसमें दो चीजें हमें समझ में आ रही हैं, दैट एक तो इसका केमिकल कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है और एक इनका नंबर ऑफ चार्जेस आर मोर. तो इस इन दोनों को मिलाकर हम कहते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट. मोर विल बी द इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट, मोर स्पॉन्टेनियस एंड एफिशिएंट विल बी द पैसिव ट्रांसपोर्ट और द सिंपल डिफ्यूजन ऑफ दैट पर्टिकुलर इलेक्ट्रोलाइट. अब अगर हम निकालते हैं कि इसका जो गिब्स फ्री एनर्जी चेंज है इन केस ऑफ अ पर्टिकुलर इलेक्ट्रोलाइट, हाउ दिस फ्री एनर्जी चेंज में जो इलेक्ट्रिकल वाला पार्ट है, इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल वाला पार्ट है, हाउ इट कॉन्ट्रीब्यूट्स. तो अभी जो हमने इससे पहले देखा था दैट चेंज इन गिब्स फ्री एनर्जी इज इक्वल टू आर टी नेचुरल लॉग ऑफ सी इन ओवर सी आउट. इसमें एक टर्म ऐड हो जाएगा, जेड एफ डेल्टा ई एम. बाकी सारी चीज़ें हमको पता है, हम देखते हैं कि व्हाट इज जेड एफ एंड व्हाट इज डेल्टा ई एम. तो जेड इज वेरी सिंपल, इट इज चार्ज ऑन द सॉल्यूट, चार्ज ऑन द सॉल्यूट, इट इज चार्ज ऑन द सॉल्यूट. अब आइए एफ, एफ इज फैराडेज कांस्टेंट. फैराडेज कांस्टेंट और डेल्टा ई एम इज बेसिकली अमाउंट पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द
two compartments, potential difference between two compartments. ये फैराडेज कांस्टेंट की कई वैल्यूज आती हैं, 96,500 भी हम ले सकते हैं, या बाय डेफिनेशन इट इज 23.06 किलो कैलोरी पर वोल्ट इक्विवेलेंस. एंड वोल्ट इक्विवेलेंस क्या होता है बच्चों? व्हाट इज वोल्ट इक्विवेलेंस? इट इज बेसिकली अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट, अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट हैविंग वन मोल ऑफ चार्ज. तो अगर हम सपोज करें एक इलेक्ट्रोलाइट लेते हैं सोडियम, सोडियम के केस में जो जेड है वो क्या होगा बच्चों? आप बता सकते हैं कि नंबर ऑफ चार्जेस इज वन, इट इज अ यूनिवेलेंट आयन, तो जेड विल बी वन. और अगर सपोज करें कि हम सी, सेम जो इससे पहले हमने एग्जांपल लिया था सी आउट इज टू सी इन का जो रेशियो टेस्ट 10:1 लेते हैं, यानी कि अगर एक ही हमारे पास सेल है तो इसमें जो सोडियम का कॉन्सेंट्रेशन है वो आउटसाइड वाला कॉन्सेंट्रेशन इनसाइड वाले कॉन्सेंट्रेशन से 10 times ज़्यादा है, 10 times मोर है. तो सी इन बाई सी आउट इट विल बी 1/10. और इस केस में जो डेल्टा ई एम है वो है -70 mV. तो अगर हम ये सारी वैल्यूज़ को पुट करते हैं तो हमारा जो डेल्टा जी आता है वो इससे पहले नॉन इलेक्ट्रोलाइट की केस में आया था -1.4. अब इसमें अगर हम जेड एफ और डेल्टा ई एम की वैल्यूज़ को पुट कर देते हैं तो इट विल बी -3.1 किलो कैलोरी पर मोल. तो बेसिकली ये चेंज आएगा अगर कोई हमारा ऐसा मॉलिक्यूल है दैट इज़ चार्ज, जैसे आयन्स हैं, या कोई ऐसा मैक्रो मॉलिक्यूल है दैट इज़ चार्ज, अमीनो एसिड है, इट इज़ चार्ज्ड अमीनो एसिड है, तो उसका ट्रांसपोर्ट में जो गिब्स फ्री एनर्जी चेंज आएगा. और ये जो माइनस वैल्यू है ये भी हमको ये बता रही है कि फ्रॉम द जो इनफ्लक्स है फ्रॉम द आउटसाइड टू इनसाइड ऑफ द सेल इट इज़ थर्मोडाइनमिकली फेवर्ड. अब आइए बच्चों आज की क्लास के हम लास्ट टू टॉपिक्स और डिस्कस करेंगे और उसके बाद के टॉपिक्स फिर हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में लेंगे. उसमें एक ट्रांसपोर्ट में सिंपल डिफ्यूजन में एक बहुत इम्पॉर्टेंट पैरामीटर है, बहुत इम्पॉर्टेंट एक फिजिकल क्वांटिटी है जिसको हम कहते हैं फ्लक्स. फ्लक्स आइए समझने की कोशिश करते हैं कि फ्लक्स क्या है. इट इज़ बेसिकली अमाउंट ऑफ अ पर्टिकुलर सेल, फ्लक्स इज बेसिकली अमाउंट ऑफ अ पर्टिकुलर सब्सटेंस दैट इज ट्रांसपोर्टेड अक्रॉस अ पर्टिकुलर अ यूनिट एरिया एंड इन अ यूनिट टाइम, इन अ यूनिट एरिया एंड इन यूनिट टाइम. When the direction of the movement is perpendicular to the direction to the membrane, it should be perpendicular to the direction of the movement. जो direction of जो movement है substance का, ये इस एक particular unit area में, एक particular unit time में जितना net amount of the substance is transported और जो movement है it should be perpendicular टू द सरफेस एरिया, ये सरफेस एरिया के परपेंडिकुलर होना चाहिए. तो इसको कहते हैं हम फ्लक्स. फ्लक्स इज बेसिकली डिनोटेड बाई जे एक्स, इसको हम जे एक्स से डिनोट करते हैं. और जैसा कि मैंने बताया इट इज द अमाउंट ऑफ अ सब्सटेंस, अमाउंट ऑफ अ सब्सटेंस इन यूनिट एरिया एंड यूनिट टाइम. तो इसका
जो यूनिट आता है वो जूल्स मोल पर सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड, ये इसका बेसिकली यूनिट है फ्लक्स का। अब एक साइंटिस्ट हुए हैं इन 1865 अडोल्फ फिक, इन्होंने क्या किया है, सॉरी इन 1855 इन्होंने एक क्वांटिटेटिव रिलेशनशिप दिया बिटवीन द फ्लक्स एंड द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट। कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट अभी हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, आई होप कि वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कॉन्सेंट्रेशन डिफरेंस इज नथिंग बट द कॉन्सेंट्रेशन डिफरेंस बिटवीन द टू चेंबर्स, टू कंपार्टमेंट्स, टू रीजन्स, एक ही चीज़ का, एक ही पर्टिकुलर मॉलिक्यूल का। तो जो अडोल्फ फिक हैं, इन्होंने क्या दिया, अ फंक्शनल क्वांटिटेटिव रिलेशनशिप बिटवीन अ पर्टिकुलर टाइप ऑफ फ्लक्स ऑफ अ पर्टिकुलर सब्सटेंस एंड इट्स कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट। इसको कहा जाता है फिक्स लॉ या फिक्स फर्स्ट लॉ, फिक्स लॉ या फिक्स फर्स्ट लॉ। ये जो फिक्स लॉ है, फिक्स फर्स्ट लॉ है, जस्ट अ मिनट एक्सक्यूज मी, अकॉर्डिंग टू दिस फिक्स लॉ जो फ्लक्स है जे एक्स जो अभी हमने जस्ट नाउ वी हैव डिफाइंड, इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू बोथ द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट एंड द एरिया। इसको C1 इज ग्रेटर देन C2, दीज आर नथिंग बट जस्ट द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अ पर्टिकुलर सब्सटेंस इन टू रीजन्स इन विच टू चेंबर्स और टू कंपार्टमेंट इन विच C1 इज हायर देन C2। तो व्हेन वी विल रिमूव द प्रोपोर्शनैलिटी साइन एंड बिकॉज C1 इज हायर तो इट वी विल गेट अ नेगेटिव साइन एंड अ प्रोपोर्शनैलिटी कॉन्स्टेंट विल बी प्लेस्ड हियर एज वेल एज we can write it as delta C and we can write it as delta X. So this proportionality constant, it is known as the diffusion coefficient, diffusion coefficient. And this delta C by delta X means across a particular area, what is the concentration difference, it is known as the concentration gradient. So as we can see that according to the Fick's law, the it gives us a relationship, functional relationship and quantitative relationship between the concentration gradient, area, time and the diffusion coefficient. So it is basically gives us some very useful insights for the many types of the mechanisms that a particular type of a molecule requires to be transported from outside to inside the cell or vice versa, from inside to outside the cell, means to cross the permeability barrier of the membrane. Fick's law gives us useful information and insights. So because membrane has a thickness, so sometimes the thickness parameter is also included. And one more thing is that the unit of D, the diffusion coefficient, is centimeter square per second. And sometimes what happens that in this Fick's law, the thickness parameter is also included and it is written as minus D by D and the concentration gradient. This D is the small d, capital D is the diffusion coefficient, small d is the thickness of the membrane. This D by D is known as Px and we can write as C2 minus C1. Okay, so this D by Dx or D by, this is actually extra, this is D is basically mistakenly written here, this delta X, because D has replaced this delta X.
So this d by d, the thickness parameter, when it is included, it becomes another very important constant that is known as permeability constant. Permeability constant. So we can say that permeability constant or the flux is basically the product of Px into the concentration difference. The permeability constant or the concentration difference hai, the concentration gradient hai, in dono ka jo product hai, isko hum kehte hain flux. Isse humko ek bahut hi important jo definition hai flux ki wo samajh mein aati hai, and the very useful insight that Fick's law gives and explains to us. Ab ye jo permeability constant hai, iski kya significance hai? Permeability constant is basically nothing but a rate. It corresponds to the rate at which a particular type of a substance consisting of a particular molecule, it crosses a membrane barrier of unit area of the membrane and it unit time. So that is the significance of the permeability constant. And very quite interestingly, if we plot a graph between the flux that is denoted by Jx, on the y-axis if we place the flux, and on the x-axis if we place the concentration difference between outside and inside the cell, then this is the characteristic of a simple diffusion or the passive transport, simple non-mediated transport, or the free diffusion, that between the flux and between the concentration gradient always we will get a straight line. And quite interestingly, the slope of this particular line will give us the permeability constant, that is Px. तो साथियों, आज हमने जो कुछ सीखा हम उसको एक बार कंक्लूड करते हैं, और इसके बाद के जितने टॉपिक्स हैं, जो ऑस्मोसिस है, इसके अलावा फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट है, मीडिएटेड परमीबिलिटी है, शटल प्रोसेस है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट है, ये हम अपने नेक्स्ट लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे. आज बच्चों जो कुछ हमने लर्न किया है, जो कुछ हमने सीखा है, उसको हम थोड़ा सा कंक्लूड करते हैं इन 5 मिनट्स. वो ये कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये कैरेक्टरिस्टिक है ऑफ ईच एंड एवरी सेल, चाहे प्रोकैरियोटिक हो, यूकैरियोटिक हो. इट इज़ अ डायनेमिक स्ट्रक्चर, और उसके इट हैज़ गॉट मेनी फंक्शंस. वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन इज ट्रांसपोर्ट अक्रॉस द सेल मेम्ब्रेन्स. इस ट्रांसपोर्ट के दो फंडामेंटल प्रोसेसेस हैं, देर आर टू फंडामेंटल मैकेनिज्म्स, फिर उनके सब टाइप्स हैं. तो देर आर फ्यू फंडामेंटल मैकेनिज्म्स बाय विच ईच एंड एवरी सब्सटेंस इज ट्रांसपोर्टेड फ्रॉम इनसाइड टू आउटसाइड एंड आउटसाइड टू इनसाइड द सेल. उनमें से दो प्रोसेसेस का डिफरेंस जो फंडामेंटल है, पैसिव ट्रांसपोर्ट एंड द एक्टिव ट्रांसपोर्ट. उसमें से पैसिव ट्रांसपोर्ट को आज हमने बहुत डिटेल में डिस्कस किया है बच्चों. पैसिव ट्रांसपोर्ट का मतलब एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस जिसमें एनर्जी, इट इज़ एन एक्सर्गोनिक प्रोसेस जिसमें हमें एनर्जी सप्लाई नहीं करनी पड़ती है. इट इज़ अ स्पॉन्टेनियस प्रोसेस. इसका जो ड्राइविंग फोर्स है, दैट इज़ द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट, या अगर वो इट इज़ एन इलेक्ट्रोलाइट तो इट विल बी इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट. और इसके अलावा बच्चों हम लोगों ने यह सीखा, द पैसिव ट्रांसपोर्ट में जो पहला फिनोमिनन है और द मोस्ट सिंपल वन, इट इज़ अ सिंपल डिफ्यूजन और द फ्री डिफ्यूजन. द फ्री डिफ्यूजन किन किन मॉलिक्यूल्स में होता है, कैसे होता है, और फ्री एनर्जी चेंज क्या आता है, और व्हाट इज फ्लक्स, एंड ये हम लोगों ने सीखा है. एंड टू कंक्लूड इज दिस, जो फ्लक्स है उसका एक फंक्शनल क्वांटिटेटिव रिलेशनशिप इज गिवन बाय द अडोल्फ फिक, जिसको हम कहते हैं फिक्स लॉ. फिक्स लॉ हमको ये बताता है कि किसी भी चीज़ का, किसी भी
agar koi particle, koi solute molecule, koi substance, if it is transported across the cell membrane, so in a particular unit area that is the perpendicular to the movement of the moving particle, moving solute particle, in a unit time, unka relationship kya hoga? Or Fick's law humko ye batata hai ki it is proportional to the concentration gradient and it is proportional to the permeability constant. Last mein hum logon ne ye seekha ki ek graph agar hum aisa plot karte hain between the flux, and flux is nothing but the net amount of a substance that is moving in a cross section unit area in constant time, provided the direction of the movement should be perpendicular to that area. So agar hum ek graph plot karte hain between the x between the flux and the concentration difference, in free diffusion always we will get a straight line jiska jo slope hoga it will be the permeability constant. So bachchon aaj ke liye itna hi. Iske baad ke jo processes hain, mediated permeability, facilitated diffusion, osmosis, active transport, shuttle process, ये हम अपने नेक्स्ट लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे. तब तक के लिए आई विश यू ऑल द वेरी बेस्ट. आप लोग सफल हों यही हमारी आशा है और यही हमारी शुभकामना है आप लोगों के लिए. धन्यवाद. थैंक यू.